नमस्कार जी, मैं अनीता कुमारी, नेचुरोपैथ फिजियोथेरेपिस्ट। आज हम बात करेंगे खराटे के बारे में। बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है, खराटे आते हैं, जैसे कि नाक बजना या खराटे आना बोलते हैं। तो इसका आपको घर में घरेलू उपाय बताते हैं। गाय का घी लेंगे आप, उसको हल्का गर्म करेंगे। एक एक बूंद रोज ही आप रात को सोने से पहले नाक में डालेंगे। रोज एक एक बूंद आपको नाक में डालनी है सोने से पहले। ये डेली कीजिएगा। इस उपाय को अगर आप करते हैं तो जरूर आपको खराटों की प्रॉब्लम से राहत मिलेगी। नमस्कार।